हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस हम आज खेलने वाले फ्री फायर। तो गाइस हम फ्री फायर में आगे बढ़ते हैं। हम आज खेलने वाले डुलो मतलब कि डुओ। पता है मैंने पिछले वीडियो में खेला था, मैंने क्लास स्क्वाड था गाइस। तो आज वीडियो में मैं खेलने वाली हूँ डुओ, वो भी लॉन वुल्फ। इस वीडियो के आगे बढ़ते हैं। सबसे लाइक करवा देना, नहीं तो सब्सक्राइब। बैटल रॉयल खेल के दिखाऊंगा आपको। आपको मेरा यूआईडी चाहिए तो ये देखिएगा, देखिएगा कौन आता है गाइस, देखते हैं। ओ भाई ये क्या है, ये क्या है? वो शॉटगन M87 है, शॉटगन डेवलप। डीजे क्लिप करेंगे गाइस हम इनको। पहला एक ही बंदा है गाइस। हम मारते हैं गैस, एक ही बंदा है। चलो नोट गया है इसका, कोई बात नहीं। दो इनमी है ये, कोई बात नहीं है। मुझे फ्री फायर खेलने तो आता था गाइस, पर मैंने यूट्यूब चैनल खोला नहीं था। मार भी दिया। सेंटिनो का एडिट कर रहा है साला, एडिट करता है भैया। हम फिर से खेलेंगे, एक ही बंदा आया था, सॉरी भाई, इसलिए फिर स्टार्ट करेंगे। गाइस ये मैंने नई गीत है, उसका नाम है माल पिएंगे, तो माल पिएंगे और ये अकेले में माल पिएंगे। अबे अंडरस्टूड करना पड़ रहा है मेरे को, इतना प्रॉब्लम नहीं भाग गया। अबे गैस कैसे मारा यार, मेरा बंदा भी आ गया, मेरा बंदा। चलो भाई बंदे भाई सिखाएगा साले बंदे सिखा। लाइक किधर है, उधर लुकास। अबे मार दिया अपने दोस्त। ओ भाई क्या लेजेंडरी है, तो आगे को
गाइस चलो हम एसपीडी लेते हैं और हम लेंगे थॉमसन नहीं लेते हैं ना, डबल एसपीडी भी नहीं, मैक्सिमम लेते हैं एक फिर इसे मारूंगा। एक करे अबे वो बंदा है क्या? वो बंदा है गाइस, सारे गए तो मैं मरूंगा। अबे भाई यार सब फुल हो गया यार। हाँ हेलो गाइस, थोड़ा गड़बड़ नेट चला गया था मेरा, इसलिए मैंने आपको सॉरी बोलता हूँ गाइस, नेट चला गया था तो मार के गए। इतने प्रो बंदे आए भाई। ओबे भाई क्या दिया भाई, वन टैप मार भाई, अभी किले बचाए। dulu खाइटो खाइटो Head to the safe zone. Head to the safe zone. Roger. Follow me. Oh, भाई मेरा फेवरेट गाना। Help me. अबे पीछे से मारता है, नूबड़ा साला पीछे से मारता है। हैकर जैसे खेल रहा हूँ ना भाई, नन्ना प्लस आ गई। मैं मोबाइल में खेल रहा हूँ इसलिए मैंने थोड़ा कैसे खेल रहा हूँ, पीसी में खेल रहा हूँ। ontap अब क्या हो रहा है ये? मार पागल है भाई। ये गन ले भाई।
आता मैंने। क्या लिया? चाकू। साला चाकू ले रहा है नूबड़ा, साला चाकू लेता है नूबड़ा। चाकू चीटर मारूंगा ना, मारूंगा ना, इतना मारूंगा। लेखा और किधर इनमें है? किधर इनमें लेखा खाया ना, खाया ना। चल रहा था बंदा, खाया ना ontap। ontap मतलब क्या आप जान लो गाइस, क्या होता है ontap मतलब। इनमें नहीं आ रहा है। अच्छा अबे यार कैसे मारता है। गाइस आज का वीडियो इतने, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा माय लवली फ्रेंड।